जब फंसेगा तो सेल्फ काम करेगा, कभी कभी ये स्लिप हो जाता है। मार्क्स भी आ जाते हैं जिसकी वजह से और ग्रिप नहीं बनती है। इसमें ये बीयरिंग है जो कि इसकी रिंग टूट गई होगी, ये इसके ऊपर ये देखिए टूट गई है। तो ये अच्छा सोल्यूशन होगा कि पूरी असेंबली डाल दें।